सब्सक्राइब करें मीन्स रेसिपीज चैनल को और बेल बटन को प्रेस करें लेटेस्ट रेसिपीज वीडियो देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मीन्स रेसिपीज। मैं हूं मीनाक्षी और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूं माइक्रोवेव सेफ्टी के बारे में। हमें माइक्रोवेव कैसे यूज करना चाहिए और क्या क्या चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए वो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने माइक्रोवेव के ऊपर एक कपड़ा डाल रखा है ताकि ये गंदगी से बचे, ताकि इसमें कोई गंदगी ना जा सके। लेकिन ध्यान रखिए, जब भी आप माइक्रोवेव को यूज़ करने जा रहे हैं, इसमें कुछ काम करने जा रहे हैं, तो प्लीज़ आप इस कपड़े को या कोई भी कवर जो भी आप डाल रखे हो उसको आप रिमूव कर दें। यानी कि बिना कवर किए हुए ही हमें माइक्रोवेव को यूज़ करना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो हीट होता है माइक्रोवेव का वो बहुत ही इजी तरीके से पास होता है और इस हीट का पास होना बहुत ही ज़रूरी होता है माइक्रोवेव के लिए। तो अगर आपका हीट अगर पास नहीं होगा तो आग लगने का खतरा रहता है। और एक और बात ध्यान रखें, जब भी माइक्रोवेव रखें तो उसे हीट पास होने के लिए कुछ जगह दें, हर तरफ से दीवार से बिल्कुल चिपका के ना रखें माइक्रोवेव को, और बच्चों से भी दूर रखें। सेकेंड थिंग, पानी से भी इसे हमें दूर रखना चाहिए, बहुत ही गर्म चीज़ों से भी दूर रखनी चाहिए। तो इन सारी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट जो टिप है वो ये है कि हमें एल्युमिनियम फॉयल कभी भी माइक्रोवेव में यूज़ नहीं करना चाहिए। स्पेशली माइक्रोवेव करने के लिए कभी भी आप एल्युमिनियम फॉयल का यूज़ ना करें। वैसे तो ग्रिलिंग के लिए थोड़ा बहुत यूज़ कर सकते हैं, लेकिन माइक्रोवेव के लिए, खाना पकाने के लिए या फिर कुछ रीहीट करने के लिए आप एल्युमिनियम फॉयल का यूज़ ना करें, इससे भी आग लगने का चांस रहता है। नेक्स्ट जो टिप है, बहुत से लोग क्या करते हैं कि माइक्रोवेव का जो प्लेट होता है उस पर न्यूज़पेपर यूज करते हैं ताकि उनका जो प्लेट है वो गंदा ना हो, सारा जो खाना है उसी पे गिरे ताकि इजी तरीके से वो साफ हो सके। लेकिन ये बहुत ही गलत है। क्या होता है कि अगर हम बहुत ज़्यादा माइक्रोवेव करते हैं खाने को या फिर हीट करते हैं, रीहीट करते हैं, तो उसमें क्या होता है, गर्म होने की वजह से पेपर में जो है आग लगने का चांस रहता है, खतरा बढ़ सकता है। तो प्लीज़ आप कभी भी न्यूज़पेपर ना यूज़ करें माइक्रोवेव में। नेक्स्ट जो टिप है वो ये है कि हमें कभी भी इस तरह का जो बॉटल होता है, लीड वाली बॉटल या शीशे का जार बोल सकते हैं, हमें नहीं यूज करना चाहिए। ये बहुत ही खतरनाक होता है, इसमें भी एक्सप्लोड होने का खतरा रहता है। नेक्स्ट जो टिप मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत ही ज़रूरी है और बहुत से बिगिनर लोगों को जानने की ज़रूरत है। हमें कभी भी माइक्रोवेव में स्टील, एल्युमिनियम का बर्तन नहीं यूज करना चाहिए। हमें हमेशा माइक्रोवेव सेफ बाउल, इस तरह का शीशे का जो आता है वो वाला, या फिर जो प्लास्टिक का दिया जाता है माइक्रोवेव के साथ सेट दिया जाता है वो यूज़ करें। लेकिन ध्यान रखें, उसमें भी कुछ बातें ध्यान देने लायक हैं। जैसे कि जो प्लास्टिक का जो बर्तन आता है माइक्रोवेव का, उसको सिर्फ हम माइक्रोवेव करने के लिए ही यूज़ कर सकते हैं या फिर रीहीट के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के बर्तन को कभी भी ग्रिलिंग या कन्वेक्शन के लिए आप इसे यूज़ ना करें। ये बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा और इससे आपके माइक्रोवेव को भी खतरा रहेगा और हमारे लिए भी खतरनाक है। तो हमेशा ग्रिलिंग और कन्वेक्शन के लिए इसे यूज़ ना करें। हमेशा माइक्रोवेव या फिर रीहीट करने के लिए, हल्का गर्म करने के लिए खाने को आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो टिप है मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ये है कि कभी प्लास्टिक का जो कवर आता है या बैग कहिए, वो उसे हमें यूज़ नहीं करना चाहिए। प्लास्टिक या फिर जो कपड़े वाले आजकल बैग चले वो भी हमें यूज़ नहीं करना चाहिए। ये भी बहुत खतरनाक होता है। हमें नहीं पता रहता है कि कब माइक्रोवेव बहुत ज़्यादा हीट हो जाए और कब ये खतरा हो जाए हमारे साथ। तो कभी प्लास्टिक कवर यूज़ ना करें। किशमिश को भी कभी भी माइक्रोवेव में ना रखें आप। कभी भी रीहीट या फिर इसे, कभी कभी किशमिश खराब हो जाते हैं तो इसे ये ना सोचे कि माइक्रोवेव में रीहीट करने के बाद फ्रेश हो जाएंगे, कभी भी नहीं। ये बिल्कुल मेल्ट हो जाते हैं, एक दूसरे चिपक जाते हैं और फिर ये बहुत ही खराब हो जाता है, हमारे किशमिश खराब हो जाते हैं और ये अच्छा नहीं रहता है। कभी भी हमें प्लास्टिक का जो फूड बॉक्स आता है आजकल मार्केट में, या फिर थर्माकोल के जो पेपर प्लेट आते हैं, वो सब हमें नहीं यूज़ करना चाहिए कभी भी। यानी कि प्लास्टिक के जो नॉर्मल प्लास्टिक पेपर, नॉर्मल प्लास्टिक ग्लास, कटोरी जो भी आते हैं वो हमें नहीं डालना चाहिए माइक्रोवेव में। कभी भी हमें एग को नहीं बॉईल करना चाहिए माइक्रोवेव में। ये बहुत ही खतरनाक है और मैंने ट्राई भी किया है। ये कभी भी आप ना करें, बहुत ही खतरनाक होता है। ये एक्सप्लोड हो जाता है और सब कुछ खराब करके रख देता है माइक्रोवेव का। तो ये थे कुछ सेफ्टी के बारे में जो हमें ध्यान में रख के यूज़ करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, फीडबैक दें अपने कमेंट सेक्शन में और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
पहली बार देख रहे हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। और कोई सजेशन हो तो प्लीज़ आप हमें दें ताकि हम उसे सुधार सकें और अच्छा बना सकें अपने वीडियोज़ को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।